एक दिन एक कुत्ते को एक स्वादिष्ट हड्डी मिली। वह बहुत खुश हुआ और उसे अपने मुंह में पकड़कर चल दिया। अपने घर जाते समय उसे एक नदी पर बने पुल से गुजरना पड़ा। पुल पर चलते हुए उसने नदी के पानी में अपनी परछाई देखी। उसे लगा कि यह कोई और कुत्ता है जिसके पास उससे बड़ी हड्डी है। उसने दूसरी हड्डी पाने के लालच में भौंकना शुरू कर दिया ताकि वह दूसरे कुत्ते को डरा सके। जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी हड्डी पानी में गिर गई। वह कुत्ता बेबस होकर देखता रह गया कि नदी की धारा उसकी हड्डी को बहाकर ले गई। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा। नैतिक शिक्षा: लालच न केवल आपको कुछ नहीं देता, बल्कि आपके पास जो है उसे भी छीन लेता है।